फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस देखिए फ्रेंड्स, अभी ड्यूटी पर मैं आ गया। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ डस्ट और फ्लाई स्टॉक मतलब जमा रख है इधर, और इधर लोडिंग हो रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, इधर कितना डस्ट उठा दिया ऑलरेडी। फ्रेंड्स ये है रोड। तो देखिए इस तरह बारिश हुआ तो पानी जम गया। न्यू रोड है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, और इधर फ्लाई स्टॉक है। पसीना हमारा इधर है। देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, और मार सुबह का व्यू कैसा रहता है, अच्छा रहता है। देखिए फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, इधर फ्लाइस उस साइड में फ्लाइस है। देखिए फ्रेंड्स, ये है फ्लाइस, मतलब फंडस है, इसको फंडस बोलते हैं, फ्लाइस भी बोलते हैं, डस्ट जैसा ये। देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ लोडिंग होगा। इधर टावर लाइट का भी करंट टावर गया है। देखिए फ्रेंड्स।